सुपर कैसेट इंडस्ट्रीज लिमिटेड और गुलशन कुमार पेश कर रहे हैं एक नसीहत आमेज वाकया, माँ की बद्दुआ। फनकार हाजी तस्लीम आसिफ सैदपुर बदायूं, कलाम आतिफ सैदपुरी का है। मौसिकी से सजाया है जनाब सुंदरम जी ने। मुलाहिजा फरमाएं माँ की बद्दुआ हाजी तस्लीम आसिफ की आवाज में। जिसको अल्लाह ने बख्शा है खजाना माँ का, खुशा किस्मत है जो पाया है जमाना माँ का। तीनों दुनिया में कहीं के न रहोगे आतिफ, जिंदगी में कभी तुम दिल न दुखाना माँ का। तीनों दुनिया में कहीं के ना रहोगे आतिफ, जिंदगी में कभी तुम दिल ना दुखाना माँ का। सुनो ऐ दोस्तो, आतिफ से माँ का मर्तबा क्या है, वो है क्या चीज और उसकी दुआ वो बद्दुआ क्या है। यहां से हम हुजूर के जमाने का एक मशहूर वाकया आपको सुना रहे हैं कि एक औरत मदीने में रहा करती थी। जवानी में उसका शौहर गुजर गया था, सिर्फ उसके पास एक बेटा था। जब ये बेटा जवान होता है तो इस औरत के साथ क्या होता है, ये सब आप इस वाकये में समाज फरमाएंगे। लीजिए मुलाहिजा कीजिए यहां से माँ की बद्दुआ का पहला बंद। हिकायत सच्ची है ये दौरे माजी की कहानी है, कहानी क्या है दर्दो कर्ब की एक तर्जुमानी है। सुनोगे इन हसी अशआर में तुम वाकया माँ का, मुझे उम्मीद है पहचान लोगे मर्तबा माँ का। कसम अल्लाह की शान नेमत है, हकीकत है के उसके पांवों के नीचे जन्नत है। जिसे खुशनूदी माँ की मिल गई है खुश मुकद्दर है, खुदा ओ मुस्तफा राजी है उससे वो सिकंदर है। अगर बदकिस्मती से कोई माँ को माँ नहीं समझा, कभा तारीख है होकर रहा वो ख्वार और नुस्वा। दुआ ओ बद्दुआ औलाद को देती है जो मादर, जरूर एक रोज रहती है वो अपना रंग दिखला कर। रसूले पाक के प्यारे जमाने का ये किस्सा है कि इस किस्से में माँ बेटे बहू हिस्सा है। मत
सीने में रहा करती थी औरत जो थी बेवा। जवानी में ही शौहर चल बसा था छोड़कर तन्हा। जवानी में ही शौहर चल बसा था छोड़कर तन्हा। फकत बेबाप शौहर की निशानी
जवानी थी अभी चढ़ती हुई चंचल तबीयत थी। सामी निक्राम आगे क्या होता है मुलायजा करें। उधर देवा का लड़का और इधर लड़की यहूदी की, जवाब मिला शैतान को मौका, चलाया इश्क का जादू। नशे में चूर थे दोनों, हुए दोनों ही बेकाबू। पड़ोसी थे नजर एक दूसरे पर खूब पड़ती थी, दिलों में बलबले उठते थे और बेचैनी बढ़ती थी। चला जो सिलसिला लंबा, नजर मिल मिलाने का निशाना बन गए एक रोज शैतान के निशाने का। किया इस हार दोनों ने, फंसे आफत के फंदों में, हुए मशगूल छुप छुप कर मुलाकातों के धंधों में। पिए ऐसे मोहब्बत के उन्होंने जाम और मीना, बगैर को देखे मुश्किल हो गया जीना। हुए मजबूर दोनों, दिल के हाथों तब हुई बातें, कि ये चोरी छुपे कब तक करेंगे हम मुलाकातें। हमारे दर्द का स्तर हजारा हो नहीं सकता, बगैर एक दूसरे के अब गुजारा हो नहीं सकता। नाम हो जाए हमारी जिंदगी एक दूसरे के नाम हो जाए, हमारी जिंदगी एक दूसरे के नाम हो जाए, हमारी जिंदगी एक दूसरे के नाम हो जाए। जिंदगी एक दूसरे के नाम हो जाए, ये दोनों एक दूसरे के बारे में बातें कर रहे हैं, लेकिन आगे क्या होगा समाप्त फरमाएं। मोहब्बत ने किया अंधा इरादा, कर लिया सच्चा, कि अहले खाना से कह देंगे मौका पाया जो अच्छा। हया जाती रही चादर उड़ाई बेहयाई ने, बड़े अकलों पे पत्थर कर दिया पागल जुदाई ने। बुजुर्गों का अदब दिल से गया उन बदतमीजों के, हुए बेशर्म आंखों का ढला पानी भी दोनों के। नशा बेबाक लड़के पर चढ़ा एक रोज कुछ ऐसा, के दौड़ा दौड़ा अपनी वालदा के पास में पहुंचा। कहा ऐ मेरी अम्मी जान, तुमको कुछ खबर भी है, कभी डाली जवानी पर मेरी तुमने नजर भी है। जवां मैं हो गया हूँ, जिंदगी मुझको नहीं दीजिए, तकाजा है यही अब वक्त का शादी मेरी कीजिए। गुजारूंगा दुल्हन के साथ अब मैं जिंदगी अपनी, मुझे
बखूबी रस्म शादी की भी खुद अंजाम दे लूंगा। बखूबी रस्म शादी की भी खुद अंजाम दे लूंगा। रहेगा अब यही बेहतर इजाजत मुझको दी जाए। रहेगा अब यही बेहतर इजाजत मुझको दी जाए। रहेगा अब यही बेहतर इजाजत मुझको दी जाए। मेरी मर्जी से अम्मी जान मेरी शादी की जाए। मेरी मर्जी से अम्मी जान मेरी शादी की जाए। मेरी मर्जी से अम्मी जान मेरी शादी की जाए। मेरी मर्जी से अम्मी जान मेरी शादी की जाए। हमारे मशवरे को मान
ले जिद छोड़ दे अपनी। बहुत सी लड़कियां हैं देख लूंगी मैं कोई लड़की, शरीयत के मुताबिक फिर रचाऊंगी तेरी शादी। कहा लड़के ने ऐ अम्मी ये होना तो है नामुमकिन, मजीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता उसके बिन। उसे हर हाल में पाना है मैंने दिल मिठाना है, बहुत जल्द अब उसे दुल्हन बनाकर घर में लाना है। बस अब इतना करो आसान कोई राह बतला दो, खुशी में मेरे कुछ हो जाओ राह तुम मुझको पहुंचा दो। बड़े ही प्यार से माने कहा नूरे नजर मेरे, मेरी सब उम्र की खुशियां निछावर नाम पर तेरे। मेरे सब उम्र की खुशियां निछावर नाम पर तेरे। अगर तू चाहता है अब ही करना तो ऐसा कर, अगर तू चाहता है अब ही करना तो ऐसा कर, अगर तू चाहता है अब ही करना तो ऐसा कर। बना ले साहिबे ईमान उसको कलमा पढ़वा कर, बना ले साहिबे ईमान उसको कलमा पढ़वा कर, बना ले साहिबे ईमान उसको कलमा पढ़वा कर, बना ले साहिबे ईमान उसको कलमा पढ़वा कर। खुशी में डूब कर एक दूसरे पर वार जाते थे। हुआ आगाज शादी शुदा उनकी कहानी का, मेहरबान हो गया हर लम्हा उन पर नौजवानी का। बहारें मुस्कुराती आई सहनी बाग के अंदर, बजी शहनाइयां खुशियों की झूमे फूल खिल खिल। मुकद्दर को मगर कुछ और ही मंजर दिखाना था, बहुत ही मुख्तसर सा उनकी खुशियों का जमाना था। शरीफ नफ्स की बेबात और अखलाक का पैकर, चढ़े रहते थे दुल्हन के मगर हर वक्त कुछ तेवर। चढ़े रहते थे दुल्हन के मगर हर वक्त कुछ तेवर। बहुत अच्छी थी सूरत तो मगर सीरत ना अच्छी थी, बहुत अच्छी थी सूरत तो मगर सीरत ना अच्छी थी, बहुत अच्छी थी सूरत तो मगर सीरत ना अच्छी थी। नभाती थी उसे सासिक नजर भी बुक्स रखती थी, नभाती थी उसे सासिक नजर भी बुक्स रखती थी, नभा
बना ले साहिबे ईमान उसको कलमा पढ़वा कर। माँ कहती है कि उसको कलमा पढ़ा और साहिबे ईमान कर ले तब तो तेरी शादी हो सकती है, लेकिन आगे क्या होता है मुलाहिज़ा करें। बेचारी सास दुल्हन दुल्हन आगे पीछे करती थी दुआएं देती थी शफ़क़त से सर पर हाथ धरती थी, रखा करती थी ध्यान उसका खफा दुल्हन न हो जाए मेरी प्यारी के दिल पर ठेस जर्रा भर न लग पाए। समाने मुद्दतों के बात नाजुक थे मगर देखो दुल्हन कमबख्त को किस तरह के दुख थे। वजूद आंगन में उसको सास का पल भर न भाता था, भड़कता दिल में हरदम नफरतों का एक शोला था। बड़ी ही चिड़चिड़ी थी सास पर हर दम बिगड़ती थी, बहाने बेवजह के ढूंढ कर लड़ती झगड़ती थी। शिकायत माँ जो बेटे से किया करती थी दुल्हन की, तो उल्टा डांटता था माँ को कहता था खरी खोटी। बहुत सी बार दुल्हन ने उठाया हाथ भी माँ पर मगर कम वक्त बेटे को न आया तरस जर्रा भर। मगर कम वक्त बेटे को न आया तरस जर्रा भर। हमेशा संग दिल करता था बीवी की तरफदारी, हमेशा संग दिल करता था बीवी की तरफदारी, हमेशा संग दिल करता था बीवी की तरफदारी। पढ़ा करता था माँ का खान और माँ को गालियां बीबी के कहने पर, किया करता था ना खुश माँ को उसके खुश न रहने पर। दुल्हन को राजी रखने के लिए माँ को सताता था, पिटाई बालदा की करता था दो दोजख कमाता था। खुदा का खौफ दिल में था न पास इस्लाम का उसको, न भूले से ख्याल आता फराइज का जरा उसको। किए थे नफरतों के इस कदर रोशन किए दिल में, कोई गोशा न था माँ की मोहब्बत के लिए दिल में। भुला डाली थी सब कुर्बानियां जालिम ने मादर की, के कैसे कैसे उसने परवरिश की गर की। कभी भूले से भी यादें नहीं आती थी बचपन की, लुभाती थी फकत उसको अदाएं झूठी दुल्हन की। हिकारत की नजर से देखता था बूढ़ी मादर को, समझता था जलीलो ख्वार रुसवा बूढ़ी मादर को, समझता था जलीलो बने कब खत्म किस्सा हो। के बुढ़िया मौत का लुकमा बने कब खत्म किस्सा हो। वक्ते शाम
है मेरा नाक में दम आपकी मादर। हराम उसने किया है मेरा जीना खाना और पीना, न जाने किस कदर मेरी तरफ से रखती है कीना। हुई है आज अनबन ऐसी मुझको गालियां दी है, यहूदी बच्ची कह कह कर खरी खोटी सुनाई है। मैं वक्ते सुबह से करती बराबर अष्टवारी हूँ, लड़ाका है बहुत वो उससे मैं लड़ लड़के हारी हूँ। किया है फैसला बस आज मैंने दिल में ठानी है, बिताना सास के साथ अब नहीं ये जिंदगानी है। मर्जी तुम्हारी है जिसे चाहो रखो घर में, ये अब मर्जी तुम्हारी है जिसे चाहो रखो घर में, ये अब मर्जी तुम्हारी है जिसे चाहो रखो घर में, ये अब मर्जी तुम्हारी है जिसे चाहो रखो घर में। जब तक वो बाहर आई सब जल भुन गई बुढ़िया, बदल कर रह गई सूरत हुई हालत बहुत खस्ता। करीबे मौत पहुंची इस कदर तकलीफ से गुजरी के आहें भरती थी और चीख की रोती भी लगती थी। इसी हालत में बुढ़िया ने सर को बद्दुआ ये दी, मेरे मौला की एक ही तू सजा दे इसको जल्दी ही, मेरे मौला की एक ही तू सजा दे इसको जल्दी ही। सितम ढाया है इसने मुझ पे इस पल कहर नाजिल हो, सितम ढाया है इसने मुझ पे इस पल कहर नाजिल हो, सितम ढाया है इसने मुझ पे इस पल कहर नाजिल हो। शिताबी मौत का लुकमा बने तू दस में दाखिल हो, शिताबी मौत का लुकमा।
हालत खराब ऐसी हुई उसकी, तबीबों से तबीयत फिर ना अच्छी हो सकी उसकी। अजल ने जकड़ा पंडू में नदी मोहलत, जरा उसको निकाली रूह तन से, कर दिया सबसे जुदा उसको। अजीजो अकरबा रोते पिलकते रह गए सारे, किया फिर दफन कब्रस्तान में जन्नत बकी जाके। हुआ फिर वो अदाबो सख्तियों में मुब्तिला, फौरन भूले दो सख्त दर, उस पर मिली उसको सजा फौरन। भयानक शक्ल के कीड़े मकोड़े कब्र में आए, बहुत से सांप और बिच्छू खड़े थे मुंह को फैलाए। फरिश्तों ने भी मारे फुर्ज उस पर भार से भारी, जल उठी कब्र में दो दख की आतिश कर दिया नारी। इन्हीं अब तर सजाओं के मुसलसल उस पे थे साए, कि कब्रस में एक रोज सलमान फारसी आए, के कब्रिस्तान में एक रोज सलमान फारसी आए। सहाबी थे नबी के फातहा खानी को आए थे, सहाबी थे नबी के फातहा खानी को आए थे, सहाबी थे नबी के फातहा खानी को आए थे। नजारे देख कर लेकिन वहां थे तड़पा, नबी को देखते ही वास्ते इमदाद के तड़पा।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में पहुंचते हैं और उस लड़के की कब्र को देखते हैं जो सांप और बिच्छुओं से भरी हुई है। उस पर अजाब हो रहा है। उसकी वालिदा को बुलाया जाता है और उसकी वालिदा से माफ करने को कहा जाता है, लेकिन वो उन सजाओं को देखकर भी उसे और बद्दुआएं देती है। तो पूछा मुस्तफा ने क्या सबब है इन सजाओं का, तो रो रो कर सुनाया वाकया उसने जफाओं का। कहा सरकार ने सुनकर बलाएं ये जो आई है, खुदा शाहिद के माँ की बद्दुआएं रंग लाई है। तभी शेरे खुदा की बात सुनकर बूढ़ी मुस्काई, खुदा का शुक्र है मेरी दुआ मकबूल फरमाई। खुदाया और करती हूँ दुआ सदके में है दर के, है जितनी सख्तियाँ बेटे पे उनको दो गुना कर दे। है जितनी सख्तियाँ बेटे पे उनको दो गुना कर दे। अली इलाही फातिमा सहरा के सदके में सदा सुने
मेरे बेटे की सख्ती और फिर से दोगुनी कर दे, मेरे बेटे की सख्ती और फिर से दोगुनी कर दे। सईफा ने जो की फिर बद्दुआ ऐसी असर लाई, सईफा ने जो की फिर बद्दुआ ऐसी असर लाई, सईफा ने जो की फिर बद्दुआ ऐसी असर लाई। अज़ाब इतना बड़ा के कब्र दो तक सबक यूं सब रो इस तक लाल का दूंगा।
जफाएं जो करेंगे मुझ पे उनको भी दुआ दूंगा। लिहाजा मशवरा मेरा है तुम भी सब्र कर लीजिए, जमाने को सबक दीजिए, खताएं दरगुजर कीजिए। हुसैन इब्न ने अली की बात सुनकर बूढ़ी घबराई, असर दिल पर हुआ खामोश छाई सकते में आई। सबा से कुछ नहीं कह पाई आंसू हो गए जारी, जफाएं याद आई बेटे की लर्जा हुआ तारी। रसूल अल्लाह ने फिर प्यार से भी से फरमाया, अभी मालूम कुछ तुमको नहीं क्या हाल है उसका, अभी मालूम कुछ तुमको नहीं क्या हाल है उसका। किसी किसी की बात को सुनती नहीं हो तुम, किसी बाइस किसी की बात को सुनती नहीं हो तुम, इसी बाइस किसी की बात को सुनती नहीं हो तुम। अड़ी हो अपनी जिद पर और एक जिद ही बनी हो तुम, अड़ी हो अपनी जिद पर और एक जिद ही बनी हो तुम, अड़ी हो अपनी जिद पर और एक जिद ही बनी हो तुम, इसकी आंखों से तमामी जाहिरी पर दे। इशारा फिर किया उसको नजर से, देख लो मंजर, मसाइब क्या गुजरते हैं तुम्हारे प्यारे बेटे पर। नजर डाली जो सुने कब्र पर तो होश खो बैठी, दहाड़े मार कर चीखें भरी मत होश हो बैठी। आखिर माती उसकी जाग उठी मामता दिल में, तड़प कर रह गई देखा जो उसको सख्त मुश्किल में। पुकारी ऐ मेरे लखते जिगर नूरे नजर प्यारे, फटा जाता है मेरा तो कलेजा दर्द के मारे। निकल आ कब्र से तू झोंक दे इस आग में मुझको, सजा मेरी यही है मैंने दी थी बद्दुआ तुझको, सजा मेरी यही है मैंने दी थी बद्दुआ तुझको। पुकारी फिर खुदाया तू रज़ा मे कब्र से फरमा, पुकारी फिर खुदाया तू रज़ा मे कब्र से फरमा, पुकारी फिर खुदाया तू रज़ा मे कब्र से फरमा, कि सारी गलतियों को मैंने अपनी बेटे की बख्शा, जिससे ये देखा नहीं जाता, कलेजा टुकड़े टुकड़े हो के मेरा मुंह को है आता। न था मालूम ये मुझको सदा दी जाती है ऐसी, वगरना मैं कभी की बख्श
जतन ने भी तभी मुर्दे के हक में की। हवाएं कब्र में जन्नत की आई, राहते बख्शी, तसल्ली फिर दिया काने सही पाशाद हो जाओ। सर सोया तुम्हारा चैन की नींद अब न हम खाओ। करार आया तभी माँ को सुकून की जिंदगी पाई, किया शुक्रे खुदा दामन में अहले बैत के आई, किया शुक्रे खुदा दामन।